ये है सोमनाथ जी, जो इस वक्त कैंसर की बीमारी से गुजर रहे हैं। इनका पूरा परिवार परेशान है। बीवी जो है लोगों के घर काम करती है, वहाँ से जितने पैसे मिलते हैं पूरे घर का गुजारा चलता है और इनकी दवाइयाँ आती हैं। आइए इनकी थोड़ी मदद की जाए। नमस्कार सबको। जैसे कि आप सबको पता है कि हम कुछ ऐसे परिवार हैं जिनकी मदद करते हैं। आज हमें एक स्टोरी किसी मेरे एक फ्रेंड ने सेंड की थी। आरसपुरा के आगे एक सलैड गांव है, जिसमें जो घर का मुखिया है वो कैंसर पेशेंट है और उनकी जो धर्म पत्नी है वो लोगों के घर में बर्तन मांजती है, काम करती है। वहाँ से जितना भी पैसा इकट्ठा होता है वो कुछ घर में राशन लाती है तो कुछ दवाइयों का खर्चा चल जाता है। जो घर की बड़ी बेटी है उसने 10th में अपनी जो स्टडी है वो बंद कर दी ड्यू टू फाइनेंशियल प्रॉब्लम। दो छोटे भाई हैं, उन्होंने भी स्कूल जो है वो छोड़ दिया है। मैंने ये एक पोस्ट अपनी फेसबुक पे डाली थी। मेरे कुछ जो डोनर हैं, मेरे कुछ कुलीग्स हैं, मेरे जो दोस्त हैं, उन्होंने थोड़ा इस परिवार के लिए कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन दिया। आज हम उस परिवार के घर जा रहे हैं, जो भी हमारे पास सामान है उनको देने के लिए। तो चलो आपको भी उस परिवार के साथ मिलाते हैं। ये है सोमनाथ जी और उनका परिवार और उनका घर। मैं आप सबसे तहे दिल से शुक्रिया करना चाहता हूँ जो भी इस नेक काम के लिए आगे बढ़कर इन परिवार की मदद के लिए आया है। उनका नाम है एडवोकेट मान्य खजूरिया JNK हाई कोर्ट, विपिन चंबयाल जी, रिम्पल नंदा मैडम केसी लॉ कॉलेज से, मीनाक्षी शर्मा एडवोकेट, पायल चोपड़ा जी, शिवांग जी SP स्मार्ट पब्लिक स्कूल के प्रिंसिपल, रविंदर अंकल जी सैनिक कॉलोनी से, मोनिका कस्बा जी, एडवोकेट दानिश गिल JNK हाई कोर्ट, एडवोकेट समीना कोसर JNK हाई कोर्ट, एडवोकेट रेनू शर्मा JNK हाई कोर्ट, एडवोकेट हिमांशु सर जी। इन सब ने इस परिवार की जो हेल्प की है, मे बी हम उतना नहीं कर पाए, लेकिन हमसे जितना भी हो पाया इस परिवार के लिए हमने उतना किया। थैंक यू।